खांसी एक ऐसा विषय है जिसमें अधिकतर लोग इससे इन्फेक्टेड होते हैं। बच्चे, बड़े, बूढ़े, अधिकतर लोगों को खांसी का प्रकोप कभी न कभी होता ही रहता है। ख़ास तौर से जब मौसम बदलता है या जाड़े का मौसम आता है या किसी बरसात का मौसम हो तो खांसी का प्रकोप एकदम होने लगता है। अब खांसी कुछ दिन के लिए भी हो सकती है और लंबे समय के लिए भी हो सकती है। तो खांसी के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप कुछ चीज़ों से बचें। एक तो ठंडी चीज़ों का प्रयोग कम से कम करें, खट्टी चीज़ों का प्रयोग कम से कम करें और चिकनाई वाली चीज़ों का प्रयोग अगर आपको खांसी हो जाए तो उस समय आपको कम कर देना चाहिए। खांसी के अंदर सीने में बलगम जम जाता है, गले में खराश हो जाती है, तो उससे बचने के लिए आप इन सब चीज़ों का प्रयोग कम से कम करें। खांसी के लिए हम आपको आज एक्यूप्रेशर के द्वारा कैसे इसके ऊपर नियंत्रण कर सकते हैं उसके बारे में भी बताने जा रहे हैं। मैं राहुल रस्तोगी, एक्यूप्रेशर थेरेपिस्ट, अपने चैनल एक्यूप्रेशर पॉइंट में आपका स्वागत करता हूं। तो आइए हम ये देखते हैं कि कैसे हम एक्यूप्रेशर के द्वारा खांसी के ऊपर विजय प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, खांसी के लिए सबसे पहले हमें अंगूठे के ऊपर प्रेशर देना है। ये फिर हमें देखिए, जो ये एक हड्डी यहाँ आती है हमारी, एक अंगूठे की आती है, मिलती है, तो जहाँ पे तिकोना आके मिलता है ये वाला, इसके बीच की जगह जो होती है यहाँ पर हमें प्रेशर देना है। ऐसे ये देखिए यहाँ प्रेशर देना है। इसके बाद में हमने ये जो हिस्सा है हमारा, जो उभरा हुआ हिस्सा होता है अंगूठे के नीचे, अंगूठे के नीचे वाला हिस्सा, इस हिस्से के ऊपर हमें प्रेशर देना है। देखिए ऐसे चारों उंगलियों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, दो उंगलियों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और एक अंगूठे का इस्तेमाल भी करके ऐसे प्रेशर दे सकते हैं। देखिए, इसके बाद हमने ये उंगलियों के बीच नीचे का हिस्सा, चारों उंगलियों के नीचे का हिस्सा, इस हिस्से में आपको प्रेशर देना है। ये देखिए, ये यहाँ तक, इस पूरे हिस्से के अंदर आपको यहाँ पर प्रेशर देना है। ये देखिए, इसको अच्छी तरह से हमने 5 सेकंड से ज़्यादा किसी पॉइंट के ऊपर नहीं रुकना और हमें यहाँ पर प्रेशर इसको देना है। देखिए, जो पॉइंट हमने इसमें हाथ में किए हैं वही पॉइंट हमने इस हाथ में भी देने हैं। पहले हमें यहाँ प्रेशर देना है। देखिए, फिर हमें ये जो बताया था, ये पॉइंट, यहाँ से ये हड्डी आती है, यहाँ से ये हड्डी आती है, इन दोनों के बीच के जो हिस्से को, जो ये जो है मांसल जो हिस्सा होता है, इस हिस्से को हमने यहाँ पर प्रेशर देना है। इसको प्रेशर देने के बाद, जब हमने यहाँ पर इसको प्रेशर दे दिया, इसको प्रेशर देने के बाद में हमें फिर ये यहाँ पर आपको बताया था उभरा हुआ हिस्सा, ये वाला अंगूठे के नीचे का हिस्सा, इसको यहाँ पर प्रेशर देना है। ये यहाँ प्रेशर देते जाइए। इसके बाद में आपको ये यहाँ प्रेशर देना है। ये इसके बाद आपको ये यहाँ चैनल्स में प्रेशर देना है। दोनों उंगलियों के बीच के जो चैनल हैं यहाँ पर ज़रूर प्रेशर देना है। इन दोनों उंगलियों के बीच में जो चैनल है इनको भी प्रेशर देना है और इसके बीच के जो चैनल हैं इसके ऊपर भी प्रेशर हमें देना है। तो एक बार प्रेशर देने के बाद में फिर हम इसको दोबारा प्रेशर देंगे ऐसे करके, फिर ये प्रेशर देंगे, फिर यह प्रेशर देंगे। ऐसे इस हाथ में भी ये प्रेशर देना है और इसमें आपकी खांसी जो है बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। एक पॉइंट्स आपको मैं यहाँ पर भी बताता हूँ। खांसी के लिए अपने हाथ को ऐसे मोड़ लेंगे, ऐसे हथेली आपकी सीने की तरफ
और ये जो क्रीज बन के आती है, देखिए ये जो क्रीज बन के आती है, इस क्रीज के ऊपर यहाँ आपको प्रेशर देना है धीरे धीरे। देखिए अंगूठे को ऐसे करके रोटेट करना है, छोड़ देना है, 4 बार ऐसे घुमाइए, छोड़ दीजिए, 3-4 बार घुमाइए, छोड़ दीजिए, हल्का सा दबाव दीजिए, छोड़ दीजिए। इसके बाद में फिर यहाँ से जो मसल्स आती है, देखिए ये जो मसल्स आती है, यहाँ पे बीच में हड्डी है, ये हमारे मांस का वो ये आ रहा है, देखिए यहाँ से हमें प्रेशर देना है इसके ऊपर। हथेली आपकी सीने की तरफ रहेगी, इसी तरीके से यहाँ पर भी प्रेशर हमें ये देना है। ये पॉइंट पेनफुल होता है, इसलिए बहुत धीरे धीरे प्रेशर देना है। 3 बार 4 बार इसको ऐसे रिपीट करिए। इसी तरीके से आपको इस हाथ में भी प्रेशर देना है। हाथ को ऐसे मोड़िए, ऐसे अपने सीने की तरफ रखिए, और यहाँ जो क्रीज आती है, इस क्रीज के कॉर्नर पर इसको यहाँ पे प्रेशर दीजिए। ये प्रेशर आप खुद भी दे सकते हैं या किसी और दूसरे के द्वारा भी दिलवा सकते हैं। बस ये अब ध्यान रखिएगा कि किसी भी एक पॉइंट के ऊपर आपको 5 सेकंड से ज़्यादा प्रेशर नहीं देना। फिर ऐसे ही देखना है यहाँ पर, ये देखिए यहाँ प्रेशर देना है। खांसी हो जाए तब आपको बताया था कि कुछ चीज़ों का आपको परहेज ज़रूर करना है। ठंडी चीज़ों का परहेज करना है, खट्टी चीज़ों का परहेज करना है, और रात को 1 कप दूध में आधा चम्मच हल्दी, हल्का थोड़ा गर्म दूध हो उसमें आप वो लीजिए, मुलेठी चूसिए और गरारे ज़रूर कीजिए, गरारे कीजिए, और हो सके तो एक बार भाप जरूर लीजिए। तो ये इन सब चीज़ों से जो आपका जो सीने पे बलगम जमा हुआ होगा वो निकल जाएगा, खांसी निकल जाएगी, और जो गरारे करेंगे उससे गले में जो इन्फेक्शन है वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो हमारे इस चैनल के ऊपर हम बहुत ही अच्छे विषय हम लेके आ रहे हैं, जिससे कि आपको बिना किसी दवाई के, बिना कहीं बाहर जाए आप अपने इलाज स्वयं कर सकते हैं। आपका इसमें 1 रुपये का भी खर्चा नहीं होता है। तो आप हमारे चैनल को, अगर आपको ये विषय अच्छा लगा हो, ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो कृपया करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।